तो ये है वो इंडियन बाइक्स जिन्होंने फॉरेन बाइक्स की बजा के रखी है इंडियन मार्केट के अंदर। और लास्ट वाली बाइक ने तो धमाल मचा रखा भाई, अलग ही लेवल का क्रेज है इसका। तो सबसे पहले हमारे पास जो बाइक्स हैं वो है N250 और पल्सर की 400Z। क्या ही कहने भाई, इनके यार दीवाना बना रखा है लोगों को। पल्सर के बाद आती है हमारे पास TVS की RR310 और RTR310। लुक्स और परफॉर्मेंस के मामले में तो भाई ये कच्चा चबा जाएगी फॉरेन ब्रांड्स को। और लास्ट में आती है सबकी फेवरेट कॉन्टिनेंटल GT650। इसे लेने का सपना हर बंदा देखता। अगर तुम्हारी भी ड्रीम बाइक है तो कमेंट कर देना।